सरद रात थी। अस्पताल के कमरे में हल्की सी रोशनी जल रही थी। एक बूढ़ी माँ बिस्तर पर लेटी थी और उसका बेटा उसके पास खामोश खड़ा। माँ ने कमजोर आवाज में कहा, बेटा मैंने सारी जिंदगी तुम्हारे लिए दुआएं की, आज तुम मेरे लिए एक वादा करो। बेटे की आंखों में आंसू आ गए। उम्मी, जो कहोगी करेंगे। नमाज कभी ना छोड़ना और किसी का दिल मत तोड़ना। दुनिया में सब कुछ मिल जाता है मगर सुकून सिर्फ अल्लाह के करीब रहने से मिलता है। बेटा माँ के हाथ को चूमकर रोने लगा। चंद लम्हों बाद माँ की सांसें थम गई मगर इसकी आखिरी दुआ बेटे की जिंदगी की बदल गई। कहते हैं माँ चली जाती है मगर इसकी दुआएं कभी साथ नहीं छोड़ती।